सबसे पहले तो जो आपके पाँव की आर्च है ना वो ड्रॉप है, तकरीबन आर्च ड्रॉप है, ठीक है। अब ये वाले के पाँव को देखें तो प्रोनेशन की टेंडेंसी है, ये अंदर को मुड़ रहा है। राइट पे जो लेग है ना ये अंदर की तरफ शिफ्ट हो रही है, लेफ़्ट पे करें। अच्छा, जब ये डीप स्क्वाट लगा रहे हैं ना इस टाइम ये इनका बट विंक हो रहा है, इसे हम बट विंक कहते हैं, यानी कि सारा आपकी जो लंबर है ना वो एक्सपोज है इंजरी के लिए। बस लास्ट बस बस। हेलो एवरीवन, दिस इज सलमान फिरोज, आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में हमारे पास जी हैं हसन भट्ट साहब, ये एक बॉडी बिल्डर हैं और ये हमारे पास आज ज़रा ट्रीटमेंट के लिए है। ज़रा इनका इंट्रो लेते हैं। I'm Hassan Bhatt. I'm from Lahore, but I'm living in Dubai. So I'm international champion. So during इंटरनेशनल चैंपियन इन बॉडी बिल्डिंग। yeah, in Dubai. So I had a pain in my back. So I came back in Pakistan. तो आज मेरा ट्रीटमेंट है, देखते हैं क्या होता है आगे। अच्छा, तो कितनी देर से आपका पेन है वैसे? Like ये around about 2-3 years. ठीक है ठीक है ठीक है। चलें हसन साहब, हम आपको ज़रा चेक करते हैं पेन किस तरह है। जब भी मैं एक्सरसाइज करूँ लेग की, ठीक है तब मुझे बैक पेन होती है। ठीक है। लाइक जब मेरा लेग्स पंप हो जाए तब मैं स्टार्ट हो जाएगी। तो जब मैं छोड़ दूँ एक्सरसाइज 10 से 15 मिनट बाद खुद ब खुद ठीक हो जाती है। अच्छा, अब ये पेन खाली कमर में रहती है कि टांगों में भी आती है? सिर्फ कमर में। कमर में किस रीजन में रहती है? सिर्फ इस साइड पे, ये साइड पे सारी, ये देखें ये पे नीचे नहीं है, इधर है बस, इधर ये साइड। अच्छा, मुझे बताएं जब आप वार्म अप होते हैं यानी कि पेन ऐसे होती है कि मैं स्क्वाट लगा रहा हूँ ना, शुरू में दर्द होगी, उसके बाद 2-4 सेट्स के बाद मैं ठीक हो जाता हूँ। नहीं आपकी कंडीशन ऐसी तो नहीं है? मेरी अगर मैं लाइट वेट लगाऊँ ना, बिल्कुल नॉर्मल जो एक्सरसाइज होता है, तब मुझे कुछ भी नहीं होता। अच्छा, जैसे ही मैं थोड़ा वेट इंक्रीज़ करता हूँ तब स्टार्ट हो जाती है। कितने वेट तक कुछ नहीं होता? याद है कि मैं 40 किलो लगाऊँ कुछ नहीं होता, लेकिन जैसे मैं 50 से ऊपर जाता हूँ दर्द शुरू हो जाती है। हाँ, जैसे ज़्यादा 100 पे जाऊँ तब होती है। 100 से ऊपर दर्द शुरू होता है? हाँ, सिर्फ लेग पे, ठीक है। और किसी बॉडी पार्ट पे नहीं। अच्छा, और लेग पे और कमर पे? हाँ, अगर ये देखो मैं लगा रहा हूँ ना, बैक की जब लगाते हैं एक्सरसाइज विंग्स वगैरह की, हाँ। तब भी नहीं होती मुझे। ठीक है। डेड लिफ्ट में पेन होती है? डेड लिफ्ट में मैं वो लगाता ही नहीं, डेड लिफ्ट लगाते ही नहीं। अच्छा, सबसे पहले जनाब हम ना चेक करेंगे आपकी स्टेबिलिटी। अभी हम पावर जनरेट करते हैं ना, जो सबसे पहले ग्रेविटी के कांटेक्ट में आते हैं हमारे पाँव। काइनेटिक चेन में अगर हमारे पाँव स्टेबल हैं, पाँव पावर जनरेट कर रहे हैं, तब भी ऊपर वाला स्ट्रक्चर बैलेंस रहेगा। तो हम सबसे पहले आपके पाँव को चेक कर लेते हैं, आया कि आपके पाँव की मूवमेंट ठीक है कि नहीं। सबसे पहले तो जो आपके पाँव की आर्च है ना वो ड्रॉप है, तकरीबन आर्च ड्रॉप है, ठीक है। दूसरे नंबर पे हम आपके इसे ऊपर करेंगे। अच्छा, हमने क्या देखना है कि इसकी फ्लेक्शन में कोई दिक्कत तो नहीं है। आपने क्या करना है, हमने साइड टू साइड चेक करना है दोनों पाँवों को कि इस पाँव की जो बेंडिंग है, फ्लेक्शन है, इस पाँव की दोनों की सेम है कि नहीं। सबसे पहले हम इस पाँव की चेक करते हैं मैक्सिमम कितनी है। ये इधर आप पाँव रखेंगे, एड़ी उठनी चाहिए ज़मीन से, घुटने को दीवार के साथ लगा देना, नहीं लगा, थोड़ा कम, नहीं, फिर एड़ी उठ रही है इसमें, ज़रा सा और, थोड़ा सा और। अच्छा, ये हमने जनाब यहाँ आपकी एड़ी भी ज़मीन के साथ है, सब कुछ ठीक है। अच्छा, ये बहुत कम रेंज है, तकरीबन 5 इंच होनी चाहिए, बहुत कम है। दूसरे पाँव का ज़रा इसके साथ मेजर करते हैं, करें, ये इजी लग गया, थोड़ा सा पीछे करेंगे, रीच दोनों पाँव की कम है, लेकिन इसकी निस्बत थोड़ी सी ज़्यादा है राइट साइड की मोबिलिटी थोड़ी सी ज़्यादा है लेफ़्ट साइड की निस्बत। अच्छा, अब आप ज़रा इस तरह खड़े होंगे, इधर ऐसे। अच्छा, जब मैं आपको कहूँगा राइट, आपने राइट लेग उठानी है और आपका सारा वेट लेफ़्ट पे होगा। जब मैं कहूँगा लेफ़्ट, आपने लेफ़्ट लेग उठानी है, आपका सारा वेट राइट पे होगा। राइट लेग ज़रा उठाएँ और बैलेंस करेंगे, ठीक है। अच्छा, ये वाला जो पाँव है ना, इसके अंदर टेंडेंसी है ये बाहर को मूव करना, ठीक है, इसे हम सुपीनेशन कहते हैं। इस पाँव के अंदर सुपीनेशन की टेंडेंसी है। चलिए इसे नीचे रखें, अब इस पाँव को उठाएंगे, सारा वेट उस पर शिफ्ट करेंगे। अच्छा,
अब ये वाले के पाँव को देखें तो प्रोनेशन की टेंडेंसी है, ये अंदर को मुड़ रहा है। एक तो जनाब हमने आपकी आर्च पे काम करना है, आर्च स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यानी कि ये वाला पाँव अंदर की तरफ टेंडेंसी है, एक की बाहर की तरफ, इसकी अंदर की तरफ टेंडेंसी है। इस तरह स्क्वाट लगाते हुए भी ना प्रॉपर पावर नहीं जनरेट होती, एक अंदर की तरफ मुड़ेगा, दूसरा बाहर की तरफ मुड़ेगा। फील होता है कि एक पाँव पे ज़्यादा वेट है, एक पे कम है। सबसे पहले हम राइट को रोटेट कर रहे हैं, ठीक है। लेफ्ट को देखते हैं, ये लेफ्ट की रोटेशन कम है, राइट ज़्यादा बाहर मूव हो रहा है, लेकिन जो लेफ्ट है ना वो थोड़ा सा ठीक है। उल्टा लेटेंगे ज़रा पेट के बल। आपने क्या करना है, टांग सीधी रहेगी, आपने लेफ़्ट लेग को एक्सटेंड करना है, ठीक है। मैं इधर हाथ रखूँगा, पहले इसे नीचे नहीं, घुटना सीधा रहेगा, ये इसको ऐसे उठाना है जितना उठता है। राइट लेग को एक्सटेंड करें, घुटना सीधा रहेगा, टांग बिल्कुल सीधी, ठीक है। नीचे लेफ़्ट लेग को एक्सटेंड करें, ठीक है। ये लेफ़्ट थोड़ी सी ज़्यादा एक्सटेंड हो रही है एज़ कम्पेयर टू राइट। खड़े हो जाएगा ज़रा 1 मिनट, पहले राइट पे करें, ठीक है। लेफ़्ट पे करें, फिर राइट पे करें। राइट पे जो लेग है ना ये अंदर की तरफ शिफ्ट हो रही है, लेफ़्ट पे करें। अब सादी स्क्वाट में करें, फिर अच्छा मुंह उधर करें। अब सादी स्क्वाट कर करें, फिर अच्छा आपका सारा वेट जो है ना, आप क्या नाम है बेयर कर रही है ड्यूरिंग स्क्वाट। जब अभी हम नीचे जा रहे हैं, आपका ये वाला हिप नीचे है इसके निस्बत, और सारा वेट इसकी तरफ शिफ्ट है। करें ज़रा, नीचे जाकर रुकना है आपने, ये कैमरे में कैप्चर हो रहा है, सारा वेट इनका राइट साइड की तरफ जा रहा है। फिर उठेंगे, अच्छा अब इस तरफ मूव करेंगे। अब जिस तरह हम स्टैंडर्ड स्क्वाट लगाते हैं जिम में, वो हमने लगानी है कि बट तो नहीं फिट हो रहा, स्टैंडर्ड स्क्वाट लगाएं प्रॉपर अपने एंगल के साथ, ठीक है। फिर ऊपर उठें। वैसे आप एक्सरसाइज में डीप स्क्वाट लगाते हैं कि इस तरह ये स्क्वाट लगाते हैं? डीप स्क्वाट लगाते हैं, लगाएं ज़रा। अच्छा जब ये डीप स्क्वाट लगा रहे हैं ना, इस टाइम ये इनका बट विंक हो रहा है, इसे हम बट विंक कहते हैं, यानी कि सारा आपकी जो लंबर है ना वो एक्सपोज है इंजरी के लिए। फिर वहीं यानी कि स्लो नीचे जाना है, जहाँ मैं कहूँगा तो रुकना है, ये जाएँ आराम से। अच्छा यहाँ तक ठीक है। इसके बाद आगे से नीचे जाएँ, ये ऐसे ट्विस्ट हो जाती है बट, इसको विंग कम कहते हैं, बट विंग। खड़े हो, एक तो स्क्वाट लगाते हुए आपकी फाउंडेशन भी ठीक कि पाँव भी अंदर को हैं और ऐसे हैं, जिसकी वजह से सारा लोड एक तो हमारी राइट साइड उठा रही है, और दूसरे नंबर पे हमारी आर्च ड्रॉप है, और साथ हम बट विंग कर रहे हैं, और एक साइड की हमारी जो है ना टेलस वो थोड़ा सा एडजस्ट होने वाला है। अभी हम आपको एडजस्ट करेंगे और फिर कुछ एक्सरसाइज ऐड करेंगे। अच्छा लेग लेंथ डिस्क्रिपेंसी है, लेफ़्ट शॉर्ट है थोड़ी सी माइनर सी। हमारा जिस्म अल्लाह ने बिल्कुल मशीन की तरह बनाया जिस तरह हर मशीन की अलाइनमेंट ट्यूनिंग ज़रूरी है, इस तरह हमारी बॉडी की भी अलाइनमेंट और ट्यूनिंग ज़रूरी है। अब ये बड़ी माइनर सी चीज़ है, जो लेफ़्ट लेग शॉर्ट है, एक आपका जो है ना प्रॉपर्ली फ्लेक्स नहीं हो रहा है, पाँव दोनों आर्च ड्रॉप हैं, ये बहुत सी कॉमन सी मसले हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, बड़े मसल्स को तो ट्रेन कर लेते हैं, लेकिन जो छोटे छोटे मसल्स हैं जो कि हमारी फाउंडेशन है, हमारी काफ, हमारे टेलस, हमारी एंकल, इनको हम ट्रेन नहीं करते या प्रॉपर मूव नहीं करते, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत रहती है। लंबा सांस बाहर, लंबा सांस बाहर, लंबा सांस बाहर, लंबा सांस बाहर,
गर्दन बिल्कुल नरम, बिल्कुल ढीला। सीधा लेटेंगे ज़रा कमर के बल। बिल्कुल नरम। करंट तो नहीं आ रहा? करंट तो नहीं आ रहा? थोड़े से ऊपर हो जाएंगे। टांग सीधे रखेंगे, ऐसे ऐसे इधर होल्ड करके रखेंगे। मैं ऐसे नीचे पुश करूंगा, आपने रेजिस्ट करना है, नीचे नहीं जाना है। ताकत रखेंगे, 1 2 3, फिर 1 2 3, फुल ताकत रखें, 1 2 3। ठीक है, दूसरी तरफ नीचे नहीं जाने देना, फुल ताकत रखनी है, 1 2 3, फिर 1 2 3। जनाब हम आपके क्वाड्स को टेस्ट कर रहे हैं। ये वाला जो क्वाड है ना आपका, ये इसके कंपैरिजन में थोड़ा सा वीक है। लेफ्ट क्वाड को नर्व सप्लाई जाती है हमारे लंबर से। हम आपके थोड़ा सा लंबर रीजन को एडजस्ट करेंगे। इस साइड मेरी तरफ करवट लेंगे, लंबा सांस बाहर, नीचे वाली टांग सीधी, बस इधर रखेंगे, वैसे इधर होल्ड करके रखेंगे, वैसे नीचे पुश करूँगा, रेजिस्ट करना, नीचे नहीं जाने देना। 1 2 3। ताकत महसूस हो रही कोई इसकी? 1 2 3। इसकी पावर में कुछ फ़र्क महसूस हुआ पहले से भी? ये हम बेसिकली मसल को एक्टिवेट कर रहे हैं। जो उसकी मसल में ताकत ठीक होती है, लेकिन वो बस उसकी एक्टिवेशन में दिक्कत होती है, यानी कि ब्रेन उसे प्रॉपर्ली सिग्नल नहीं भेज रहा होता क्योंकि सबलक्सेशन होती है पहले से फ़र्क है। तो अच्छा जी, हम जनाब आपकी लैट को चेक करते हैं। ये बाजू से नीचे रखेंगे, सर ढीला, ये हाथ को ऐसे जोड़ के रखेंगे ऐसे। मैं इसे अपनी तरफ खींचूंगा, आपने रेजिस्ट करना है, खींचने नहीं देना, ठीक है। तो इस पर राइट साइड 1 2 3 ताकत रखेंगे, ठीक है। कोनी बिल्कुल सीधी, ताकत रखेंगे, ठीक है। फिर कोनी बिल्कुल सीधी, मैक्सिमम ताकत, ठीक है। दूसरी तरफ लेफ्ट साइड, कोनी सीधी, ताकत रखेंगे, 1 2 3, ताकत 1 2 3, ये बराबर है। ऐसे जोड़ के रखें, मैं इसे खोलूँगा, हमें रेजिस्ट करना है, 1 2 3। दूसरी तरफ लास्ट, मैं इसे खोलूँगा, हमें रेजिस्ट करना है, 1 2 3 1 2 3। ये राइट साइड का वीक है। अच्छा, ये थंब रिफ्लेक्स है, इसको नर्व सप्लाई जाती है हमारी C8 नर्व रूट से। थोड़ा सा एडजस्ट करूँगा, ठीक है। फिर रखेंगे, खोल मजबूत करें, थोड़ी सी बेहतर है लेकिन अभी भी जोड़ के रखें, 1 2 3, ठीक है। अच्छा जनाब, लास्ट, बस गहरे गहरे सांस लें, गहरे गहरे सांस। इससे चक्कर तो नहीं आए कि बस दर्द हुई है सर में? दर्द हो रही सर में, रुक गई है? नहीं। अच्छा अच्छा जी, लंबा सांस बाहर। अच्छा, आप जनाब अब उस तरफ करवट लेंगे, लंबा सांस बाहर, ये हम इधर से लंबर रीजन को एडजस्ट करें, बस ढीला, लास्ट, अल्लाह,
बिल्कुल ढीला। सीधा लेटेंगे। बिल्कुल ढीला। बैठेंगे ज़रा आराम से। जी हम गर्दन को थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे, बिल्कुल रिलैक्स साइड पे, सर नीचे। दर्द तो नहीं? ढीली। ढीला हो गया। बाजू दिखाएंगे, बिल्कुल ढीला। निकला हुआ है अपने से। अच्छा, बचपन में? हाँ, एक्सीडेंट हुआ था। तो इसका करवाया क्या? कोई सर्जरी करवाई? कोई जिरा के पास गए? जिरा के पास गया था, ठीक हो गया। तो बाइसेप कर्ल्स करते हुए पेन नहीं होती? नहीं। बाजू सीधा, कंधा बिल्कुल ना, मैंने बस इसे मोबिलाइज करना है। फिर कंधा ढीला, चेस्ट सीधी। हाँ बस। पेन तो नहीं होता? उल्टा लेटेंगे एक दफ़ा, फिर हम थोड़ा सा देखें। ठीक है, बैठेंगे ज़रा आराम से। अच्छा, ये जो हमने भी किया है ना, हमने अभी किया स्ट्रक्चरल अलाइनमेंट। अब हमारा ये जो एंकल है, ये प्रॉपर जो वेट नहीं उठा, वो प्रॉपर आपका फ्लेक्स नहीं हो रहा, इसके फ्लेक्शन के लिए एक एक्सरसाइज हम ऐड करेंगे ताकि इसकी फ्लेक्शन बहुत बेहतर हो। दोनों पाँवों की फ्लेक्शन साइड टू साइड बैलेंस होनी चाहिए, क्योंकि आपने दोनों टांगों से ही वज़न उठाना ना। अगर एक टांग का फ्लेक्शन ठीक है, एक ही सही नहीं है, दिक्कत होगी। पाँव से हम शुरू करेंगे। दूसरे नंबर पे आपकी आर्च नहीं ठीक, बिल्कुल फ्लैट फीट है। जब पाँव फ्लैट होते हैं, घुटने भी अंदर को बेंड होते हैं, सारा लोड आपकी नी लेती है। और लास्ट में जो हमारा बट विंग, हमने इसको भी साथ ट्रेन करना है। इसके लिए साथ कुछ अंदर साथ एक्सरसाइज ऐड करते हैं रिहैबिलिटेशन की, वो आपने अपनी रूटीन का हिस्सा बनाना है। आहिस्ता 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 बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। अभी मुझे ये बताइए, जो हमने किया है इससे किसी जगह पे दर्द वगैरह तो नहीं हुई? थोड़ा चल के देखें, रुकू में जाके देखें, कमर हिला के देखें। कोनी कोनी हिलाएं, कोनी में तो नहीं खिंचाव आ रहा? नहीं। अच्छा, अंदर कुछ एक्सरसाइज करेंगे, उसके बाद हम आपको इजाज़त देंगे। और इन एक्सरसाइजेस को आपने अपनी रूटीन के अंदर शामिल करना ताकि ये ना बेहतरी जल्दी से जल्दी इंशाल्लाह। ठीक हो गई।